लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। अगले 48 घंटे हल्की और साथ के बाद तेज बारिश होने के आसार। सिंबोलिक इमेज पटना। 3 दिनों से छाए बादल मंगलवार की शाम छंट गए। राजधानी में धूप खिली। पटना में पिछले 3 दिनों में सिर्फ 7 से 8 मिमी बारिश रिकॉर्ड की गई है। बिहार के उत्तरी इलाकों में ट्रफ लाइन होने के कारण उन इलाकों में जोरदार बारिश हुई। अब ट्रफ लाइन हिमालय की ओर चली गई है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार अगले 48 घंटे तक प्रदेश में हल्की बारिश के आसार हैं। तापमान बढ़ने पर लोकल थंडरस्टॉर्म के कारण कुछ इलाकों में अच्छी बारिश हो सकती है। पटना में 7 जुलाई के बाद तेज बारिश की संभावना है।